तो अस्सलाम वालेकुम सारे भाइयानों। तो आज सुबह सुबह हम जा रही बकाला सामान लेने के लिए, क्योंकि नाश्ता करना है। तो फटाफट सामान लेके आके नाश्ता कर दिया। नाश्ता करने के बाद चले गए नमाज़ पढ़ने के लिए जोहर की। जाते ही मस्जिद में पहले देखा नया नया फ्रिज लेके आया। नया नया फ्रिज लेके आया तो ले लिया ठंडा पानी, गटा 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 पिया। गद्दा तकिया वकिया ये सब ले लिया। इसके साथ में हमको एक मिला फ़ैन। ये सब फेंक रहे थे, लेकिन हम बोले क्यों फेंकेंगे, इतना अच्छा सामान है, हम ही ले लेते। उसके बाद में थोड़ा बहुत टाइम पास किया। टाइम पास करने के बाद फिर से एक हुक्म जारी हो गया कि ये पाइप लगाना है। तो आ गए, आके ये इतना ठीक कर दिया और ये दूसरा वाला भी ठीक कर दिया। ये सब ठीक करने के बाद चले गए हम नमाज़ पढ़ने। नमाज़ पढ़ के आए, नमाज़ पढ़ के आके खाना खाए। खाना खा के आज स्पेशल था बैगन का भरता, अफसर भाई बनाए थे। तो अल्लाह हाफिज़।